बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम मलिक और आप देख रहे हैं पाक बेगर मलिक यूट्यूब चैनल। दोस्तों क्या हाल चाल, उम्मीद करता हूँ खैर होंगे। नई वीडियो के साथ आ चुका हूँ। आज की इस वीडियो में हम आपको 3 मॉडल का साउंड सुनाएंगे। होंडा CG 2020 मॉडल, 2019 मॉडल और 2021 मॉडल, यानी कि 19 मॉडल, 20 मॉडल और 21 मॉडल। ये 20 मॉडल मेरा अपना बाइक है। जल्दी सी वीडियो बनाई थी और क्योंकि मैंने एक भाई को सेंड करनी थी, लेकिन उनका नंबर भी डिलीट हो गया, इसलिए मैं उसके लिए वीडियो बना के अपलोड कर रहा हूँ, क्योंकि वो वीडियो देखते रहते हैं। और जो 19 और 21 मॉडल है, ये उनकी बाइक्स हैं। और मैं सोचा कि इनका भी साउंड डाल देता हूँ और आपने बताना है कमेंट्स में कि किस बाइक का आपको साउंड जो है अच्छा लगा। तो फ़ौरन से आपको साउंड सुनाते हैं, वीडियो को लंबा नहीं करते। 19 मॉडल का सबसे पहले आप जो है साउंड सुन लें। और अब आपको 20 मॉडल का साउंड सुनाते हैं। और अब इसके बाद हम आपको 2021 मॉडल का साउंड सुनाते हैं। तो यहीं तक की थी आज की ये वीडियो। और आज की वीडियो में आपको जो मैंने साउंड सुनाया, उनमें से आपको कौन सा साउंड जो है बेस्ट लगा, अपने मॉडल के साथ नीचे मेंशन कर देने। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दे, चैनल पर नए सब्सक्राइब कर दे। मिलता हूँ नेक्स्ट किसी वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम। और साथ में आपको जो एडवांस ईद मुबारक। अल्लाह हाफिज़।